Let's go. इधर लौची दो प्याली चाय खानदानी दौलत दुबई में उड़ाए इधर लौची दो प्याली चाय खानदानी दौलत दुबई में उड़ाए बाहर निकले भाई की बोले वे हम सबको बोलते मियाँ भाई नवाबों की बस्ती शेरों का है नाका कुछ बोला पर मेरा है इलाका मलक पेड़ो या तरना का हर तरफ मियाँ भाई का डाका अन्ना या दो भाई सबको पिलाते